रेलवे स्टेशन पर एक ट्रेन कई दिनों से खड़ी हुई थी। एक बड़ा तोता उस पर अपना घोंसला बनाता है, फिर उसी घोंसले में अंडे देता है और कुछ दिनों में अंडों से नन्हे चूजे निकलते हैं। तोता बहुत खुश था। एक दिन तोता दाना लेने जाता है, तभी अचानक ट्रेन चल पड़ी और काफी दूर निकल गई। जब तोता वापस आता है तो देखता है कि ट्रेन वहां नहीं है। तोता अपने बच्चों को हर तरफ ढूंढने लगता है। ट्रेन जा चुकी थी। तोता उदास होकर एक पेड़ पर बैठ जाता है। तभी कुछ दिनों बाद वही ट्रेन उसी स्टेशन पर वापस आती है। तोता अपने बच्चों को देखकर बहुत खुश हो जाता है। फिर तोते ने सोचा कि अब ट्रेन पर घोंसला सुरक्षित नहीं है। उसने अपना घोंसला पेड़ पर बना लिया और अपने बच्चों के साथ खुशी खुशी रहने लगा।